थोड़ी सी दूरी का मतलब जुदा होना समझती है, थोड़ी सी दूरी का मतलब जुदा होना समझती है, अरे वो पगली मेरी खांसी को भी कोरोना समझती है। ना मैं बिस्मिल्ला कहूँ ना गणेशाय मैं कहूँ, ना मैं बिस्मिल्ला कहूँ ना गणेशाय मैं कहूँ, पहली शायरी उस माँ के नाम जिसके होने से आज मैं हूँ। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि तालियां बजती रहे ताकि मेरा भी मोटिवेशन बढ़ता रहे। और नमस्कार, मैं संदीप रावत, मेरा पोएट नेम वामन है और वामन भगवान विष्णु के पांचवें अवतार थे, कद में काफ़ी छोटे थे तो उन्हीं से प्रेरित होकर मैंने खुद को नाम दिया है। तो पहली शायरी अब उनके लिए कि मतनाप कद से काबिलियत मेरी, मतनाप कद से काबिलियत मेरी, तुच्छे तो मैं आज भी बहुत ऊंचा हूँ, मतनाप कद से काबिलियत मेरी, तुच्छे तो मैं आज भी बहुत ऊंचा हूँ, और तू क्या मुझसे मेरा कुछ छीनेगा, मैं अपना सब कुछ लुटा कर यहाँ तक पहुँचा हूँ। और कोरोना के टाइम पे लॉकडाउन वगैरह सबने देखा, मैंने उस दौरान एक चार लाइन की शायरी लिखी थी, वो सुनाता हूँ कि हिजर के रोज़ ये मदहोशी कैसी है, हिजर के रोज़ ये मदहोशी कैसी है, शर्मिंदा चेहरों की जैसे नकाबपोशी है, हिजर के रोज़ ये मदहोशी कैसी है, शर्मिंदा चेहरों की जैसे नकाबपोशी है, और तुम तो बादशाह थे इस सल्तनत के, तुम तो बादशाह थे इस सल्तनत के, फिर तुम्हारे शहर में खामोशी कैसी है। और इसी क्रम में एक लिखी थी गर्लफ्रेंड के लिए कि थोड़ी सी दूरी का मतलब जुदा होना समझती है, थोड़ी सी दूरी का मतलब जुदा होना समझती है, अरे वो पगली मेरी खांसी को भी कोरोना समझती है। और हमने सोचा ना था नज़रअंदाज का कुछ यूँ बहाना होगा, हमने सोचा ना था नज़रअंदाज का कुछ यूँ बहाना होगा, मास्क लगाता चेहरे पर और उसने हमें पहचाना ना होगा। ताउम्र दिल में ना सही, पल भर निगाहों में पनाह चाहिए, ताउम्र दिल में ना सही, पल भर निगाहों में पनाह चाहिए, और मौत मुझे कल आती है कि आज आ जाए, वो मौत भी मुझे तेरी बाहों में फना चाहिए। और बाकियों का पता नहीं, बट जो बेसिकली मैं शायर बनाऊँ तो ब्रेकअप के बाद ही बनाऊँ, तो उसी के ऊपर लिखा था कि मेरी वफा ना कर सकी जो तेरी बेवफाई वो काम करेगी, मेरी वफा ना कर सकी जो तेरी बेवफाई वो काम करेगी, और तेरे इश्क ने मुझे बदनाम किया था ना, उस पर लिखी शायरी ही मेरा नाम करेगी। और आँखों ही आँखों में वो हमसे कुछ यूँ बात कह गई, आंखों ही आंखों में वो हमसे कुछ यूँ बात कह गई, बेफिक्र से इस दिल को प्यार की एक सौगात दे गई, आंखों ही आंखों में वो हमसे कुछ यूँ बात कह गई, बेफिक्र से इस दिल को प्यार की सौगात दे गई, और मैं दुआ मांगू वो फिर एक दफ़ा मिले मुझे, मैं दुआ मांगू वो फिर एक दफ़ा मिले मुझे, अरे मेरी सांसें तो उसके दुपट्टे में सिमट कर रह गई। और अगली शायरी है कि पहलू अपनी फितरत का उसने एक मेरे नाम कर दिया, पहलू अपनी फितरत का उसने एक मेरे नाम कर दिया, अरे मसरूर वो फरेब की गलियों में थी, मुझे भी इश्क में बदनाम कर दिया। और कई दफ़ा होता है ऐसा कि ब्रेकअप के बाद जब आप स्टेटस वगैरह लगाते हो कुछ भी कैसे भी, तो एक्स आपकी अक्सर टोकती है अगर बातचीत हो रही हो तो उसके ऊपर लिखा था कि खुशियों का आसियाना तो उजाड़ दिया, गमों का मंजर भी नहीं सजने देते, गौर फरमाइएगा, खुशियों का आसियाना तो उजाड़ दिया, गमों का मंजर भी नहीं सजने देते, उड़ाकर मजाक मेरे प्यार का जालिम, अब हमें उस मजाक पर भी नहीं हंसने देते। और कुछ लोग होते हैं ना ब्रेकअप के बाद कबीर सिंह टाइप बन जाते हैं, है ना, सिगरेट और ड्रिंक ये सब स्टार्ट हो जाती है, सो वैसा ही कुछ सिलसिला मेरा भी है। तो अब अगली जो शायरी आएगी सब उसी के ऊपर लिखी है कि तेरे इश्क से बढ़कर तो इनकी वफा है, वो ड्रिंक और स्मोक के लिए, तेरे इश्क से बढ़कर तो इनकी वफा है, तेरे इश्क से बढ़कर तो इनकी वफा है, तू साथ होकर भी साथ ना रही, और ये खुद को मिटाकर भी मुझ में फना है। और अगली शायरी एक और कि खुद को मिटा देती है हर दिन तू मेरे इश्क में,
खुद को मिटा देती है हर दिन तू मेरे इश्क में, काश एक दिन मैं मिट जाऊं तेरे आखिरी कश में। और अगला था कि दीदार इश्क ना मिला तो हमने उनसे वफा कुछ यूँ निभाली, दीदार इश्क ना मिला तो हमने उनसे वफा कुछ यूँ निभाली, और हमें फिक्र थी सिगरेट ज़्यादा पीने लगा हूँ तो इस फिक्र में एक सिगरेट और जला ली। और लास्ट के एक दो शेर बचे बस कि मैं होश में आ जाऊंगा यारो पहले वो आने की वजह तो बताए, मैं होश में आ जाऊंगा यारो पहले वो आने की वजह तो बताए, और मैं ताउम्र उसे होठों से लगा कर रखूं सरकार उसके नाम की शराब तो बनाए। और एक आखिरी शेर बस कि इतना तो हम कर गए सनम तेरे प्यार में, इतना तो हम कर गए सनम तेरे प्यार में, इतना तो कभी मोदी जी भी नहीं करते होके सरकार में। धन्यवाद।